मिलियन पाउंड रेफरेंस में बानी पीटीआई की जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 10 लाख के मुचलके जमा कराने और बानी पीटीआई को रिहा करने का हुक्म। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने महफूज फैसला सुनाया। जमानत के बावजूद बानी पीटीआई जेल में ही रहेंगे। बानी पीटीआई Warning, this is not a test. A tornado is going to hit Pakistan in Balochistan and Sindh. If you live near those cities, please seek shelter or go to another city. Seek shelter immediately. ट्रस्टी बानी चेयरमैन हैं। एसेट रिकवरी यूनिट वजीर आजम के बराह रास्त मातहत इदारा था, जिसने वजीर आजम को